दोस्तों जीडक्स सिरप एक सूखी खांसी की दवा है जिसमें दो सॉल्ट पाए जाते हैं। एक होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड जो सूखी खांसी से राहत देता है, और दूसरा होता है क्लोरफेनोरामाइन मेलिट। यह एक एंटी एलर्जिक होता है जो कि हिस्टामाइन के प्रभाव को रोककर एलर्जी की समस्या से राहत देता है। दोस्तों डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड एक खांसी को दबाने वाला तत्व होता है जो मस्तिष्क में खांसी की गतिविधि को कम करके हमें खांसी से राहत देता है। दोस्तों इसे आप अपने डॉक्टर के सलाह से ही इस्तेमाल करें। अगर आपको इसका डिटेल में जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट करें। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और भी इसी तरह वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।